क्षेत्रीय भाषाओं के प्रति सम्मान व्यक्त करने का एक सराहनीय अनुकरणीय कदम है। मुझे लगता है जब हम आजादी के 75वें वर्ष में अमृत काल में प्रवेश कर रहे हैं तो हमें इस वर्ष राष्ट्र कार्यों को हाथ पहनना चाहिए। महात्मा गांधी जी ने राष्ट्रभाषा को राजभाषा को राष्ट्रीयता के साथ जोड़ा था। हमारे आजादी के आंदोलन के 3 स्तंभ थे, स्वभाषा, स्वदेशी और स्वराज। स्वराज की कल्पना स्वदेशी के संस्कार से उत्पन्न हुई। स्वभाषा आजादी के आंदोलन की यदि कोई सशक्त नींव थी तो वह स्वभाषा ही थी। इस स्वभाषा से स्वदेशी के संस्कार ने जन्म लिया, स्वराज की कल्पना मिली जिसने 15 अगस्त 1947 को आजादी दिलाई। इस आजादी के आंदोलन में हमारी स्वभाषाओं में राजभाषा और स्थानीय भाषाओं की भूमिका पर जो अलग अलग साहित्य की रचनाएं हुई हैं इसका एक संग्रह कर देश के सामने रखना चाहिए ताकि नई पीढ़ी को स्वभाषा का महत्व पता चल सके। दूसरा विषय जो मेरे मन में है, क्षेत्रीय इतिहास को राजभाषा में ढंग से अनुवादित करना चाहिए। विभिन्न क्षेत्रों की गौरवशाली संस्कृति और उन क्षेत्रों के महानायकों के इतिहास का राजभाषा में सही भाव के साथ अनुवाद होना चाहिए और ये अनुवादित ग्रंथ देश के विभिन्न ग्रंथालयों में उपलब्ध भी होने चाहिए। मैं मानता हूँ कि आज़ादी के 75वें साल में मनाए जा रहे अमृत महोत्सव पर राष्ट्र की एकता और अखंडता के लिए हमारा बहुत बड़ा काम होगा। संविधान द्वारा दिए गए राजभाषा संबंधी दायित्वों के निर्वहन की दिशा में माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में सरकारी कामकाज मूल रूप से हिंदी में किया जा रहा है। गृह मंत्रालय में सभी फाइलें हिंदी में प्रस्तुत की जाती हैं क्योंकि मेरा मानना है कि हिंदी में कार्य कर हम अपने संवैधानिक दायित्व का निर्वहन तो कर ही रहे हैं, आमजन तक सरकार की नीतियों और कार्यक्रमों की जानकारी आमजन तक की भाषा में देने का महत्वपूर्ण काम ही इसके साथ ही होता है। आइए हिंदी दिवस के इस पावन पर्व पर हम प्रतिज्ञा लें कि हम अपने राष्ट्रीय कर्तव्यों का पूर्ण रूप से पालन करेंगे और अधिक से अधिक मूल कार्य हिंदी में कर संवैधानिक दायित्वों का निर्वहन करेंगे। हिंदी दिवस के अवसर पर सभी देशवासियों को पुनः हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं। वंदे मातरम। पांडे मैडम जी का संदेश हिंदी दिवस के ऊपर पढ़ने जा रही हूं, जो कि इस प्रकार है। किसी भी राष्ट्र की महानता, अस्मिता, गरिमा एवं आदर्शों की सही पहचान उस देश की भाषा विशेषकर राजभाषा से होती है। कोई भी राष्ट्र अपनी भाषा में जीता है, संवाद करता है और प्रगति करता है। इन सभी तथ्यों को ध्यान में रखते हुए हमारे संविधान निर्माताओं ने हिंदी भाषा को राजभाषा का दर्जा दिया है। राजभाषा हिंदी में संदेह अपने बल पर, अपने गुणों और अपनी उपयोगिता के आधार पर सब जगह व्याप्त है। इसकी अतुल भाषा शक्ति की संपन्नता को सहज से ठुकराया नहीं जा सकता। हिंदी आज ठोस और संतुलित कदमों से अपने लक्ष्य की ओर अग्रसर हो रही है। यह अत्यंत हर्ष का विषय है कि हम प्रतिवर्ष 14 सितंबर को हिंदी दिवस के रूप में मनाते हैं। आइए इस अवसर पर हम अपनी निष्ठाओं और कर्तव्यों को पुनः स्थापित करते हुए केंद्रीय विद्यालय संगठन में विगत वर्षों की भांति इस वर्ष भी सितंबर महीने में हिंदी पखवाड़ा अथवा हिंदी दिवस की बहुत ही धूमधाम से मनाएं। हमारे लिए यह भी अत्यंत गर्व का विषय है कि केंद्रीय विद्यालय संगठन में हिंदी का प्रयोग दिन प्रतिदिन बढ़ रहा है और अनेक मदों पर निर्धारित लक्ष्य प्राप्त कर लिए गए हैं, तथापि कुछ मामलों में हम अभी भी निर्धारित लक्ष्यों से कुछ दूर हैं। अतः आप सभी से मेरा आग्रह है कि आप राजभाषा संबंधी संवैधानिक अपेक्षाओं के अनुसार अपना कार्यालय कार्य पूर्ण निष्ठा एवं लगन प्रेम पूर्वक राजभाषा हिंदी में न केवल स्वयं करें अपितु अपने सहकर्मियों को भी प्रेरित करें। इन्हीं भावनाओं के साथ 14 सितंबर हिंदी दिवस को सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। धन्यवाद। करने की कोशिश की है कि उसका भावार्थ ना बदले, स्वरार्थ ना बदले और कविता वैसे ही रूप में रहे। प्रिय स्वतंत्र राव के सब बंधन स्तर, प्रिय स्वतंत्र राव के नए मंत्र, नए अमृत मंत्र दे। प्रिय स्वतंत्र राव के नए अमृत मंत्र दे, भारत में भर दे वर दे वीणा वादिनी वर दे। काठ अंध राव के सब बंधन स्तर, अंधा क्या अंधा, काट अंदर आपके सब बंधन स्तर, बहजननी ज्योतिर्मय निर्जर। काट अंदर आपके सब बंधन स्तर, बहजननी ज्योतिर्मय निर्जर। सांप्रदायिक द्वेष, आपसी क्लेश, जातीय भेद आज्ञानता को हर ले, प्रकाश को भर दे हे मां, भारत को जग में जगमगा दे। हे मां, भारत को जग में
जगमगा दे, नई उन्नति के नए आयाम हो, नए लय तार छंद नाव हो, नवकंठ नव चलत रंग नव नव के नव विहप्रण, नव नव के नव विहप्रण, नव पर्दे हेमा नया स्वर्दे वर्दे वीणा वादिनी वर्दे। धन्यवाद। कुछ काम करो, कुछ काम करो, जग में रहकर कुछ नाम करो, यह जन्म हुआ किस अर्थ अहो, यह जन्म हुआ किस अर्थ अहो, समलो जिसमें यह व्यर्थ ना हो, कुछ तो उपयुक्त करो तन को, कुछ काम करो, कुछ काम करो, समलो के सुयोग्य ना जाए भला, कब व्यर्थ हुआ सदुपाय भला, समलो के सुयोग्य ना जाए भला, सुयोग्य ना जाए चला, कब व्यर्थ हुआ सदुपाय भला, समझो ना जग को निरा सपना, पत आ प्रशस्त करो अपना। अखिलेश्वर है अवलंबन को, अखिलेश्वर है अवलंबन को, नर हो ना निराश करो मन को, निज गौरव का नित ज्ञान रहे, निज गौरव का नित ज्ञान रहे, हम भी कुछ हैं यह ध्यान रहे, मरणोत्तर गुंजित गान रहे, सब जाए अभी परमान रहे, सब जाए अभी परमान रहे, कुछ हो ना तजो निज साधन को, नर हो ना निराश करो मन को। प्रभु ने तुमको कर दान किए, प्रभु ने तुमको कर दान किए, सब वांछित वस्तु विधान किए, तुम प्राप्त करो उनको ना अहो, फिर है यह किसका दोष कहो, समझो ना अलभ्य किसी धन को, नर हो ना निराश करो मन को। किस गौरव के तुम योग्य नहीं, कब कौन तुम्हें सुख भोगे नहीं, ज्ञान हो जान हो तुम भी जगदीश्वर के, सब है जिसके अपने घर के, फिर दुर्लभ क्या उसके जन को, नर हो ना निराश करो मन को। करके विधिवाद ना खेद करो, निज लक्ष्य निरंतर भेद करो, बनता बस उद्यम ही विधि है, मिलती जिससे सुख की निधि है, समझो धिक निष्क्रिय जीवन को, नर हो ना निराश करो मन को, कुछ काम करो, कुछ काम करो। धन्यवाद। कोई पागल समझता है, कोई दीवान कहता है, कोई पागल समझता है, मगर धरती की बेचैनी को बस दिल समझता है, मैं तुझसे दूर कितना हूँ, तू मुझसे दूर कितनी है, ये तेरा दिल समझता है या मेरा दिल समझता है, ये तेरा दिल समझता है या मेरा दिल समझता है, मोहब्बत एक एहसासों की पाबंदी कहानी है, मोहब्बत एक एहसासों की पाबंदी कहानी है, कभी कबीरा दीवाना था कभी मीरा दीवानी है, कभी कबीरा दीवाना था कभी मीरा दीवानी है, यहाँ सब लोग कहते हैं मेरी आँखों में आंसू है, यहाँ सब लोग कहते हैं मेरी आँखों में आंसू है, जो तू समझे तो मोती है, जो ना समझे तो पानी है, जो तू समझे तो मोती है, जो समझे तो पानी है, समंदर पीर का अंदर है लेकिन रो नहीं सकता, समंदर पीर का अंदर है लेकिन हो नहीं सकता, यह आंसू प्यार का मोती है इसको खो नहीं सकता, आंसू प्यार का मोती है इसको खो नहीं सकता, मेरी चाहत को तू अपना बना लेना मगर सुन ले, मेरी चाहत को तू अपना बना ले मगर सुन ले, जो मेरा हो नहीं पा
पाया वो तेरा हो नहीं सकता, जो मेरा हो नहीं पाया वो तेरा हो नहीं सकता। भ्रमर कोई कुमुदनी पे मचल बैठा तो हंगामा, भ्रमर कोई कुमुदनी पे मचल बैठा तो हंगामा, हमारे दिल में कोई ख्वाब बल बैठा तो हंगामा, अरे दिल में कोई ख्वाब बैठा तो हंगामा। अभी तक डूब के सुनते थे किस्सा मोहब्बत का, अभी तक डूब के सुनते थे सब किस्सा मोहब्बत का, मैं किस्से को हकीकत में बदल बैठा तो हंगामा, मैं किस्से को हकीकत में बदल बैठा तो हंगामा। कोई दीवान कहता है कोई दिल समझता है, कोई दीवान कहता है कोई पागल समझता है, मगर धरती की बेचैनी को बस दिल समझता है, मगर धरती की बेचैनी बादल समझता है। पुकारी आँख में चढ़कर तुलकू को खू समझता है, पुकारी आँख में चढ़कर तुलकू खू समझता है, अंधेरा किसको कहते हैं ये तो जुगनू समझता है, अंधेरा किसको कहते हैं जुगनू समझता है। हमें तो चांद तारों में भी तेरा रूप दिखता है, हमें तो चांद तारों में भी तेरा रूप दिखता है, मोहब्बत में नुमाइश को अदा ते बना बैठे, मोहब्बत में नुमाइश को अदा तुम बना बैठे। कोई दीवान कहता है कोई पागल समझता है, कोई दीवान कहता है पागल समझता है, मगर धरती की बेचैनी को बस बादल समझता है। धन्यवाद। जवानी थी बूढ़े भारत में आई फिर से नई जवानी थी, भूमि हुई आजादी की कीमत सबने पहचानी थी, दूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी, चमक उठी संसद सावन में यह तलवार पुरानी थी, बूंदे ले हर बोलो के मुंह हमने सुनी कहानी थी, बूंदे ले हर बोलो के मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी की रानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, कानपुर के नाना की मुंह बोली बहन छबीली थी, लक्ष्मीबाई नाम पिता की वो संतान अकेली थी, नाना के संग पढ़ती थी वो नाना के संग खेली थी, बर्छी ढाल कृपाण पटारी उसकी यही सहेली थी, वीर शिवाजी की गाथाएं उसकी याद जवानी थी, बोले ले हर बोलो के मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, झांसी वाली रानी थी, लक्ष्मी थी या दुर्गा थी वो स्वयं वीरता की अवतार, देख मराठे पुलकित होते उसकी तलवारों के वार, नकली युद्ध व्यूह की रचना और खेलना खूब शिकार, सैन्य घेरना दुर्ग तोड़ना यह थे उसके प्रिय खिलवाड़, वहां राष्ट्र कुल देवी उसकी भी आराध्य भवानी थी, बूंदे ले हर बोलो के मुंह हमने सुनी कहानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, झांसी वाली रानी थी। हुई वीरता की वैभव के साथ सगाई झांसी में, ब्याह हुआ बन आई रानी लक्ष्मी बाई झांसी में, राजमहल में बाजी बधाइयां खुशियां छाई झांसी में, सुखद कुंडेलों की वृदावली सी वो आई झांसी में, चित्रा में अर्जुन को पाया शिव ने मिली भवानी, शिव से मिली भवानी थी, बूंदे ले हर बोलो के मुंह हमने सुनी कहानी थी, बूंदे ले हर बोलो के मुंह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, झांसी वाली रानी थी, उदित हुआ सौभाग्य मुदित महलों में उजियाली छाई, किंतु काल गति चुपके चुपके काली घटा घेर लाई,
तीर चलाने वाले घर में उसे चूड़ियां कब भाई, रानी विधवा हुई है विधि को भी नहीं दया आई। निसंतान वाले राजा जी रानी शोक समानी थी, बूंदे ले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी। बूंदे ले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, झांसी वाली रानी थी। बुझा दी झांसी का तब डब्लू सी मान में हर साया, राज हड़प करने का यह है उसने अच्छा अवसर पाया। एक्चुअली डब्लू जी है, इसमें गलत लिखा हुआ है। बुझा दीप झांसी का तब डलहौजी मान में हर साया, राज हड़प करने का यह है उसने अच्छा अवसर पाया। फौरन फौज भेज दुर्ग पर अपना झंडा फहराया, लावारिस का वारिस बनकर ब्रिटिश राज झांसी आया। अश्रुपूर्णा रानी ने देखा झांसी भी वीरानी थी, बूंदे ले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, वो तो झांसी वाली रानी थी। अनुनय विनय नहीं सुनती है विकट शासकों की मैया, व्यापारी बन दया चाहता था जब वो भारत आया। डलहौजी ने पैर पसारे अब तो पलट गई काया, राजाओं नवाबों को भी उसने पैरों ठुकराया। रानी दासी बनी यह दासी अब महारानी थी, बूंदे ले हर बोलो के मुँह हमने सुनी कहानी थी। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। हिंदी का तुम मान बढ़ाओ, हिंदी को तुम सब अपनाओ, हिंदी का तुम मान बढ़ाओ, हिंदी को तुम सब अपनाओ। प्यार करो अपनी भाषा से, प्यार करो अपनी भाषा से, राजभाषा की शान बढ़ाओ, हिंदी का तुम मान बढ़ाओ, हिंदी को तुम सब अपनाओ। प्यार करो अपनी भाषा से, राजभाषा की शान बढ़ाओ। हिंदी रही यहाँ सदियों से, हिंदी रही यहाँ सदियों से, अंग्रेजी तो कल आई है। हिंदी रही यहाँ सदियों से, अंग्रेजी तो कल आई है। क्यों शर्माते हो हिंदी से, क्यों शर्माते हो हिंदी से, माँ तो माँ ही कहलाई है। क्यों शर्माते हो हिंदी से, माँ तो माँ ही कहलाई है। मातृभूमि का कर्ज चुकाओ, अपने सारे फर्ज निभाओ, मातृभूमि का कर्ज चुकाओ, अपने सारे फर्ज निभाओ। प्यार करो अपनी भाषा से, राजभाषा की शान बढ़ाओ। प्यार करो अपनी भाषा से, राजभाषा की शान बढ़ाओ। हिंदी करती एक है सबको, हिंदी करती एक है सबको, हिंदी को आधार बनाओ। हिंदी करती एक है सबको, हिंदी को आधार बनाओ। जात पात के झगड़े छोड़ो, हाथ मिलाओ सभी युवाओं। जात पात के झगड़े छोड़ो, हाथ मिलाओ सभी युवाओं। हिंदी को श्रृंगार बनाओ, हिंदी को श्रृंगार बनाओ, मातृभूमि का हार बनाओ। प्यार करो अपनी भाषा से, राजभाषा की शान बढ़ाओ, राजभाषा की शान बढ़ाओ। हिंदी को यदि भूले तो, हिंदी को यदि भूले तो, संस्कृति फिर मिट जाएगी। हिंदी को यदि भूले तो, संस्कृति फिर मिट जाएगी। जो पहचान बनी दुनिया में, जो पहचान बनी दुनिया में, फिर न
तभी वो बन पाएगी, जो पहचान बनी दुनिया में फिर न कभी वो बन पाएगी। हिंदी को तुम शान बढ़ाओ, हिंदी की तुम शान बढ़ाओ, मातृभूमि का मान बढ़ाओ, हिंदी की तुम शान बढ़ाओ, मातृभूमि का मान बढ़ाओ, प्यार करो अपनी भाषा से, प्यार करो अपनी भाषा से, राष्ट्रभाषा की शान बढ़ाओ, राजभाषा की शान बढ़ाओ, हिंदी का तुम मान बढ़ाओ, हिंदी को तुम सब अपनाओ, हिंदी का तुम मान बढ़ाओ, हिंदी को तुम सब अपनाओ, प्यार करो अपनी भाषा से, प्यार करो अपनी भाषा से, राजभाषा की शान बढ़ाओ, राजभाषा की शान बढ़ाओ। धन्यवाद। साथ बैठने में राहत सी मिलती है, उसकी बातों से जीने की चाहत सी मिलती है। एक शख्स है काका की पुरानी ऐनक की तरह, स्कूल जाते बच्चों के चेहरों की रौनक की तरह, उसके ख्यालों में दुनिया का एक अलग नजरिया भी है, वो खुशी से मुझको मिलाने का एक जरिया भी है। एक शख्स है सितारों की तरह, एक शख्स है सितारों की तरह, पतझड़ के बाद वाली बहारों की तरह, अंधेरे में मुझको चमकना सिखाता है, कुछ कांटे से चुभे तो वो फूल बन जाता है। एक शख्स है वादियों की तरह, एक शख्स है वादियों की तरह, सोच की जंजीरों में कैद आजादियों की तरह, मेरे सच को वो बुलंद कर देता है, मेरे सच को वो बुलंद कर देता है, झूठ कर जो बोलूं सुना पसंद कर देता है। एक शख्स है चाय की तरह, माँ के हाथों की बुनाई की तरह, एक शख्स है चाय की तरह, माँ के हाथों की बुनाई की तरह, अपने आप को मेरी तपिश से राहत देता है, जिंदगी की पुर्जे कितने भी बिखरे हों अपने धागे से सिल देता है। एक शख्स है किसी नई किताब की तरह, रमजान के बाद वाली मेहताब की तरह, एक शख्स है किसी नई किताब की तरह, रमजान के बाद वाली मेहताब की तरह, पढ़ूं जब भी उसको खुशबू ही आती है, पढ़ूं जब भी उसको खुशबू ही आती है, उसकी अम्मा हर दफे मुझे गुड़ के लड्डू खिलाती है। एक शख्स है मन्नत की तरह, एक शख्स है मन्नत की तरह, लोग जिक्र जिसका करते हैं उस जन्नत की तरह, एक शख्स है मन्नत की तरह, लोग जिक्र जिसका करते हैं उस जन्नत की तरह, मेरी जरूरतों को वो अपनी दुआ बना लेता है, मेरी जरूरतों को वो अपनी दुआ बना लेता है जमीनी पर वो फरिश्ते सा दिखाई देता है। एक शख्स है जो मेरी आंखों में रहता है, एक शख्स है जो मुझबानी है, एक शख्स है जो दुनिया से अनजान है, लेकिन वही एक शख्स है जो मेरी समूची कहानी है। धन्यवाद। से भरे इस देश में, विविधताओं से भरे इस देश में लगी भाषाओं की फुलवारी है। विविधताओं से भरे इस देश में लगी भाषाओं की फुलवारी है, इनमें हमको सबसे प्यारी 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 हिंदी मातृभाषा है, हिंदी मातृभाषा है। छोटा सा मुक्तक है, कभी बोलते हैं वाह वाह वाह, तो वो हम आप लोगों की तरफ से सुनना चाहेंगे यदि अच्छा लगे तो। सरलता है सबलता है, सहज है संस्कार है, सरलता है सबलता है, सहज संस्कार है, हिंदी है माँ की गोद हिंदी, और पिता का प्यार हिंदी, मेरा अधिकार है हिंदी, मेरा अधिकार है हिंदी,
त्योहार है हिंदी, मेरा अधिकार है हिंदी, मेरा त्योहार है हिंदी। भवन भाषा का है जिस पर वो दृढ़ आधार है हिंदी, वो दृढ़ आधार है हिंदी। है माँ की गोद है हिंदी, पिता का प्यार है हिंदी। और कभी मीरा कभी तुलसी कभी रसखान है हिंदी, हमारी संस्कृति साहित्य की यही पहचान है हिंदी। प्रगति पथ का प्रथम प्रगति पथ का प्रथम सोपान है, उत्थान है हिंदी, हमारी जान है हिंदी, हमारी शान है हिंदी। सरलता है सबलता है, सहज संस्कार है हिंदी, है माँ की गोद हिंदी, पिता का प्यार है हिंदी, है माँ की गोद है हिंदी, पिता का प्यार है हिंदी। जय हिंदी, जय हिंदुस्तान। सुंदर है, मनोरम है, मीठी है, सरल है, ओजस्विनी है और अनूठी है ये हिंदी। पाथेय है प्रवास में, परिचय का सूत्र है, मैत्री को जोड़ने की सांकर है ये हिंदी। पढ़ने व पढ़ाने में सहज है, सुगम है, साहित्य का असीम सागर है ये हिंदी। तुलसी कबीर मीरा ने इसमें ही लिखा है, कवि सूर्य के सागर की गागर है ये हिंदी। वागेश्वरी के माथे पर वरद हस्त है, निश्चय ही वंदनीय माँ सम है ये हिंदी। अंग्रेजी से भी इसका कोई बैर नहीं है, उसको भी अपने पन से लुभाती है ये हिंदी। यूं तो देश में कई भाषाएं और भी हैं, पर राष्ट्र के माथे की बिंदी है ये हिंदी। हिंदी दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं सभी को, धन्यवाद। कौन तुम संस्कृति जल निधि, तीर तरंगों से फेंकी मणि, कर रहे निर्जन का चुपचाप प्रभा की धारा से अभिषेक, कर रहे निर्जन का चुपचाप प्रभा की धारा से अभिषेक। मधुर विश्रांत और एकांत जगत का सुलझा हुआ रहस्य, मधुर विश्रांत और एकांत जगत का सुलझा हुआ रहस्य। एक करुणा में सुंदर मौन और चंचल मन का आलस्य, एक करुणा में सुंदर मौन और चंचल मन का आलस्य। घिर रहे थे घुंघराले बाल अंश अवलंबित मुख के पास, घिर रहे थे घुंघराले बाल अंश अवलंबित मुख के पास, कर रहे निर्जन का चुपचाप प्रभा की धारा से अभिषेक। कौन तुम संस्कृत
जलनिधि तीर तरंगों से फेंकी मड़िए कर रहे निर्जन का चुपचाप प्रभा की धारा से अभिषेक। धन्यवाद। कोई भी भाषा, मैं छात्र जीवन से ही देखता हूं कि उसको किसी भी भाषा को सौतेले रूप में नहीं देखना। हम तो बहुभाषी केंद्रीय विद्यालय संगठन में पढ़े तो बहुभाषी, मल्टीलिंगुअल सिस्टम, बहुभाषी, हमको कभी ये नहीं कहा कि आप एकल भाषी हैं। हाँ, सबको साम्य दृष्टि से देखना, ये सारा करना। हिंदी के उत्थान में श्रद्धा सुमन मैं भी चलाता रहता हूं बीच बीच में। किसी भी भाषा को सहेज कर रखने में साहित्य का सबसे बड़ा योगदान होता है। आप कहते हैं आज अभिगंत्रिकी में उसका यूज कर लीजिए, हिंदी में को सारी भाषा को हिंदी में ले आइए, हर चीज विज्ञान को हिंदी में ले आइए, ठीक है, सरलता के लिए ठीक है, लेकिन उसका जो सौंदर्य है वो साहित्य है। तो सभी हिंदी दिवस पर मेरा तो सिर्फ यही मानना है, सभी से आग्रह भी है कि आप अपने तौर पर हिंदी को अगर प्रफुल्लित करना चाहते हैं, उसमें और योगदान देना चाहते हैं, साहित्य के उतारे उसमें उपजे साहित्य को पढ़िए, और अगर हो सके तो उस साहित्य से प्रेरणा लेकर कुछ जोड़ सकते हैं तो जोड़िए। तो उसी तारतम्य में कभी कभी हम कलम उठा लेते हैं, लिख लेते हैं, उसमें से अभी मेरी माताजी का देहांत हुआ था, इसके साथ हैं, आप पंक्तियों को सुने और उसमें छुपी भावनाओं को अगर ले सकते हैं तो लें। सुरचित कविता आपके समक्ष। जब तक यूं ही भगवान के दर पर मेरा जाना होता है नामा, जब तक यूं ही भगवान के दर पर जाना होता है नामा, तेरी सीखे सब याद आए, तेरी सीखे सब याद आए, तो झुका के सर कुछ कह आता। भगवान से मेरा कैसा नाता, तुझको सब पता तो है नामा, पहरेदारों से मेरी ना बनती, पहरेदारों से मेरी ना बनती, तो झुका के सर कुछ कह आता। तूने खूब सिखाया मुझको होता है भगवान नमा, तूने खूब सिखाया मुझको होता है भगवान नमा, पर उखड़ी सांसें तेरी याद आए, पर उखड़ी सांसें तेरी याद आए, तो झुका के सर कुछ कह आता। मेरा जीवन बिखरा या निखरा, मेरा जीवन बिखरा या निखरा, है जैसा भी पर साथ तेरा तो था ना मां, पर साथ तेरा तो था ना मां, पर आंचल अब कहां से रहने, पर आंचल अब कहां से रहने, तो झुका के सर कुछ कह आता। मेरे कांधे भी अब झुके झुके से, आंखें भी झरझर बह जाती है ना मां, कह कहों से उलझना तेरा याद करूं, कह कहों से उलझना तेरा याद करूं फिर, तो झुका के सिर कुछ कह आता। तुझसे मिलना अब कब होगा, तुझसे मिलना अब कब होगा, मैं कैसा तू मुझसे खुश तो थी ना मां, जीवन की खनक है सब तेरी यादें, जीवन की खनक है सब तेरी यादें, तो झुका के सर कुछ कह आता हूं। भगवान ने तुझको है पास बुलाया, भगवान ने तुझको है पास बुलाया, शायद मेरे सबक रहे अधूरे मां, वो मुझसे ज्यादा खैर करे अब तेरी, वो मुझसे ज्यादा अब खैर करे अब तेरी, तो झुका के सर कुछ कह आता हूं, तो झुका के सर कुछ कह आता हूं। ये इतना अच्छा इन्होंने आयोजन किया, बहुत सारी चीजें बहुत व्यवस्थित थी, और एक और बात जिसने मुझे बहुत प्रभावित किया वो था सभी का उत्साह, जिस उत्साह के साथ अभी आप सभी ने इस प्रतियोगिता का हिस्सा बने और अपनी
अच्छे से अच्छी प्रस्तुति देने की कोशिश की, तो वाकई वो काबिल तारीफ और बहुत हौसला बढ़ाती है और बहुत सभी लोगों को प्रेरित भी करती है। हमने सारी चीजें बताई और नदीम सर ने तो सारे विश्लेषण दिए कि किसमें किस तरह से अलग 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 जो रस होते हैं, अलग अलग जो तरीके होते हैं, वो किस तरह से सबने अपनी प्रस्तुत की। तो निश्चित तौर पर केंद्रीय विद्यालय ढाणा में जैसे हम कहते थे कि सब स्पीच बड़ी अच्छी देते हैं, आज हमने ये भी देखा कि सभी कविता भी बहुत अच्छी पढ़ते हैं। तो कल फिर से हम लोगों को बैठना है और आशु भाषण के लिए, तो निश्चित तौर पर उसमें भी इसी तरह से सभी लोग भाग लेंगे। अंत में एक मैं ढूंढ रहा था कविता, तो बहुत बड़ी नहीं है, छोटी सी है, तुम चलो तो सही। शीर्षक है इसका, तुम चलो तो सही। राह में मुश्किल होगी हजार, तुम दो कदम बढ़ाओ तो सही। हो जाएगा हर सपना साकार, तुम चलो तो सही, तुम चलो तो सही। मुश्किल है पर इतना भी नहीं कि तू कर ना सके। दूर है मंजिल लेकिन इतनी भी नहीं कि तू पा ना सके। तुम चलो तो सही, तुम चलो तो सही। धन्यवाद।